हेलो दोस्तों, एक और न्यू वीडियो लेकर आ चुका हूँ आपके लिए मैं। तो मेरे पास है सुपर स्प्लेंडर बाइक, जिसका मैं पूरे इंजन का काम करने वाला हूँ। अब एक बात शेयर करूँगा आपसे मैं, ये है मेरे हाथ में चेन टेस्नर, जिसमें आप देख सकते हो एक नट वेल्डिंग है ऊपर। ठीक है, तो दोस्तों ऐसा काम तो वही कर सकते हैं अब जो बहुत पैसे वाले रहते हैं। हराम का खा खा कर इतना बचा लिया है, अब ये सामने वाला पैसा लगा रहा है तो सामान तो पूरा डालो। ईमानदार मैकेनिक कभी ऐसा नहीं करेगा। ये बड़ी ठीक है, अच्छी बात है। और उसके बाद ये है 50 नंबर पिस्टन निकला है इसके अंदर से, जो कि मैं पूरा ब्लैक किट हीरो का ओरिजिनल डालने वाला हूँ। वो नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखा दूंगा। और कुछ हेड की कंडीशन ये थी, इसमें से पूरी चारों तरफ से आयल ही आयल आ रहा था। अब इसके अंदर जो है ओरिजिनल प्लग डाल रखा है। ओरिजिनल प्लग तो डाला, बाकी छोटे आटे का डाल दिया, लंबे आटे का डालता है इसमें। चलो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो।